एक दिन अहमद स्कूल जा रहा था कि रास्ते में इसे एक जख्मी परिंदा मिला। इसने परिंदे को उठाया और घर ले आया। माँ ने जख्म साफ किया और कहा, बेटा, दूसरों की मदद करना ने की है। अहमद ने परिंदे को रोज खिलाया, पानी दिया और चंद दिनों में वो ठीक हो गया। जब परिंदा उड़ने लगा तो अहमद ने खुशी से इसे आज़ाद कर दिया। परिंदा आसमान में उड़ गया जैसे अहमद को दुआ दे रहा हो। अहमद के दिल में सुकून था क्योंकि इसने एक नन्ही जान की मदद की थी। किसी ने इसकी पोस्ट को लाइक नहीं किया। अहमद उदास हो गया और रोने लगा। माँ ने मुस्कुराकर कहा, बेटा, नेकी लाइक के लिए नहीं, अल्लाह की रज़ा के लिए की जाती है। अहमद ने आंसू पोंछे और मुस्कुरा दिया।